बीएड एंट्रेंस टेस्ट गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी द्वारा कंडक्टेड 30 जुलाई 2023 ਨੂੰ ਜੋ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚ ਅਪੀਅਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਈ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਉਸ ਵਿੱਚ ਅਪੀਅਰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੋਏ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੋਟੇ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਸ ਤੇ ਵੱਖਰਾ ਵੀਡੀਓ ਹੋਏਗਾ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਜੇ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਐਕਚੁਅਲ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹਜੇ ਸਿਰਫ ਐਂਟਰੈਂਸ ਟੈਸਟ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕੀ ਸਟੈਪ ਹੋਣੇ ਹਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਟੈਪ ਹਨ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਯੂਅਰ ਨੀਡ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ ਜੋ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜੋ ਅਸੀਂ ਹਰ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ TET ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਐਗਜ਼ਾਮ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੈ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਟੈਸਟ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ ਫਿਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਅਸੀਂ ਬਣਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਹੈ ਕਿ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕੀ ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੈ 2 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਬਜੈਕਸ਼ਨ ਸੀਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਉਸ ਦੀ ਲਾਈਟ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਲਟ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਹੋਏਗਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ 'ਤੇ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਲਰੇਡੀ ਜੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਐਵੀਡੈਂਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰੋਗੇ ਅਤੇ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਕੁਐਸਚਨ ਦੱਸੋਗੇ ਜਿਸਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਆਨਸਰ ਪਲੱਸ ਐਵੀਡੈਂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਸਨ ਸੋ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਗੇ ਚੇਂਜ ਹੋਏਗਾ ਚੇਂਜ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੀਨ ਵਾਈਲ ਚੱਲੇਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ 7 ਅਗਸਤ ਮੰਡੇ ਨੂੰ ਡਿਸਪਲੇ ਆਫ ਸੀਟਸ ਐਂਡ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਨ ਕਾਲਜਿਸ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਿਰਫ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਏ ਜਾਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 2 ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋਚ ਕੇ ਰੱਖਣੀਆਂ ਹਨ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਫਰੈਂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਉਹ ਮੇਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਜ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਾਲਜ ਦੀ ਲਿਸਟ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਰਿਟ ਜਿੰਨੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲਜ ਸੋਚਣੇ ਪੈਣੇ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕਾਲਜ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਰਿਟ ਡਾਊਨ ਵੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਰ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਫੋਨ ਸੀ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਸਨ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਘੱਟ ਮਾਰਕਸ ਆਉਣਗੇ ਅਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਉਹ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਪ ਲਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਬੈਟਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ 'ਚ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ 'ਚ ਸੋਰੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮਾਰਕਸ ਘੱਟ ਹੈ ਅਜਿਹੇ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਸਰ ਮੇਰੇ 70-72 ਹੈ ਨਾ ਜੇ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਘੱਟ ਲੱਗਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਉੱਥੇ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਦੀ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਉੱਥੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਔਡ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਣਗੇ ਇਸ 'ਤੇ ਮੈਂ ਵੱਖਰਾ ਵੀਡੀਓ ਕਰ ਦਾਂਗਾ ਕਮੈਂਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਦੇਣਾ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਘੱਟ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸਕੋਰ ਹੋਣ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਇਹ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਫਿੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਦੂਸਰਾ ਕਾਲਜ ਫਿਰ ਨਜ਼ਦੀਕ ਦਾ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਸਤਾ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਉਸ ਦੀ ਲੜਕੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਕਨੋਮੀਕਲ ਸੀ ਹੈ ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਕਾਲਜ ਨੇੜੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ 2-3-4 ਕਾਲਜ ਸੋਚ ਕੇ ਰੱਖਣੇ ਹਨ ਨੰਬਰ 1 ਉਹ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਪਲੇ 7 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੇ ਹੋਏ ਕਾਲਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਓਪਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇਖਣੇ ਨੇ ਸਬਜੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੇਜਰ ਭਰਨੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹ ਮੇਜਰ ਸਬਜੈਕਟ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਦੇਣਾ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਮਾਈਨਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਾਲਜ ਨੇ ਦੇਣਾ ਹੈ ਪਰ ਇੱਥੇ ਇਸ 7 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਓਪਨ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਜਰ ਸਬਜੈਕਟ ਕਿਹੜੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹਨ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ 100% ਗਾਈਡੈਂਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋਬ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਲੋਜੀਕਲ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ ਡਾਟਾ ਦੇ ਜੋ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਆਈ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਪਾਲਿਸੀ ਹੈ ਉਹ ਨਾਲ ਨਾਲ ਗਾਈਡ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ
क्वेश्चन दे आंसर नहीं दे सकिया कॉम्बीनेशन वाले कारण से कि एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी चल रही थी, है ना, उसलिए माफी मंगता हाँ। सो मेजर कॉम्बीनेशन तुसी देखने हैं, मेजर कॉम्बीनेशन जिहड़े अवेलेबल हैं नैचुरली ज़्यादा नहीं होंगे, कई ने तो एक फिक्स किया होगा। सो मेजर कॉम्बीनेशन किस तरह चुनना है मैं नैक्सट वीडियो दस दिना हाँ, और माइनर भी देखना है कि माइनर जिहड़ा है उस कॉलेज अवेलेबल है, जे वो कॉलेज अवेलेबल नहीं है नॉर्मली पंजाबी इंग्लिश एस एस टी जिहड़े ने, है ना, एस एस टी चलो माइनर बहुत घट हुंदा है, ये अवेलेबल हुंदे है, पर जे थोड़ा ऑड कॉम्बीनेशन है तो तुसी वो तीन साल पढ़िया है तो तुसी कॉलेज होर सोच लियो, लेकिन मेजर ते माइनर अपने मन पसंद लैने हैं। इस ते मैं वक्खरा वीडियो कर दिंदा हाँ किवें सोच विचार करके तुसी मेजर ते माइनर करना है। सो ये 7 तरीक नूं ये सारा कुछ करना है, वापस चलते हाँ इत्थे 7 तरीक नूं ये जो डिस्प्ले होएगी सीट्स सब्जेक्ट कॉम्बीनेशन अवेलेबल इन कॉलेजेस। सो कॉलेज तुसीं अपने मनपसंद का ओपन करके 2-3 देखने हैं, उन्होंने सब्जेक्ट्स देखे हैं, सब्जेक्ट जिहड़े मेजर भी तो माइनर भी नोट करने हैं, नोट करन तो बाद विचार करना है, मैनूं क्वेश्चन कर सकते हो सर मैं ये की करा उहदी इनफॉर्मेशन पूरी दिओ, और सीट्स उस कॉम्बीनेशन दियाँ किन्नियाँ हैं, फॉर एग्जाम्पल मैथमैटिक्स है उस दियाँ 8 सीटा 10 सीटा होर तुहाडी कैटेगरी किन्नियाँ हैं, दैट इज़ वाई तुहानूं अगले कॉलेज का सोचना पएगा। पिछली बार 12,000 के करीब सी, 18,000 के करीब एप्लीकेशन है, 2,000 के करीब मैनेजमेंट कोटा है, लगभग पूरियां सीटां फिल होने दे चांस दिखाई दे रहे हैं इस बार बी एड विच, है ना। सो पिछली बार नालों कॉम्पीटिशन है, हुण है कि 8 तरीक नूं तुहाडा फिर रिजल्ट आ जाएगा, मीन वाइल वो डिस्प्ले हो गया है, फिर रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट दे विच तुहानूं मार्क्स तुहाडे दसे जाणगे, रैंक दसिया जाएगा, उस तो बाद 9 तरीक नूं वो जिहड़े बी एड दे ऑनलाइन अपडेशन ऑफ ओनली क्वालीफाइंग डिग्री मार्क्स बाय द कैंडीडेट फॉर दोज कैंडीडेट हू हैव नॉट फिल्ड दियर मार्क्स अर्लीयर इन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जिन्हों के 6th सैम का रिजल्ट आना सी ते उन्होंने मार्क्स फिल नहीं किए, उन्होंने ये जरूरी है, अलग तो वीडियो भी जारी कर दाँगा कि 9 तरीक नूं उन्होंने 9 to 20 तक उन्होंने पोर्टल ओपन होएगा, वो अपने मार्क्स फिल कर सकते हैं, इन दिनों में जागरूक रहना है। इस तो बाद जो ये सारा तुसी फिल कर देंगे हो तुहाडा फॉर्म उन्हों को कंप्लीट हो गया, हुण कंप्लीट होने तो बाद रिजल्ट भी आ गया, रिजल्ट तो बाद हुण काउंसलिंग शुरू होने लगी है। काउंसलिंग का मतलब की है कि मैं अपने चॉइस का कॉलेज अते अपने चॉइस का सबजैक्ट मेजर सबजैक्ट फिल करना है ऑनलाइन पोर्टल पर, इसका मतलब है। सो वह प्रोसैस कदों शुरू होएगी, 9 अगस्त तो 18 अगस्त तक, इट मीनस जो तुम क्वालीफाइंग मार्क्स भर रहे हो नाल नाल ही ये चल रहा है, इट मीनस 9 तरीक तो 18 तरीक तक तुम मेरे को मैक्सीम क्वेश्चन कॉम्बीनेशन बारे पूछ सकते हो, तो आंसर मैं मैक्सीम देने की कोशिश कराँगा। तो ये सब तो इंपॉर्टेंट वो है, क्योंकि तुम सोचो कि 10 प्रेफरेंस होनी है कि मैं 10 ही भरनिया हैं, मैं 3 ही भरनिया हैं, ये हर एक दी प्रॉब्लम ते डिपेंड होएगा, पर हर हालत विच सब्जेक्ट ते अपने जिहड़े हैं माइनर ते मेजर दोनों नू जिहड़े साइंटिफिक तरीके ना प्रेफर करना है कि गवर्नमेंट जॉब वल जा सकीए। ये जो तुसी फिल कर दोगे कॉलेज ते सब्जेक्ट कॉम्बीनेशन ते तुहाडा मार्क्स होणगे, उस नू फिर रैंक विच एडजस्ट किया जाएगा कि जिथे तुहानू सीट मिलती है जिहड़ी प्रेफरेंस विच, जे तुहाडे ज़्यादा स्कोर ने ते नैचुरली तुहानू फस्ट प्रेफरेंस मिल जाएगी, जे थोड़े घट स्कोर ने ते तुहानू दूजा कॉलेज मिल जाएगा जां दूजा कॉम्बीनेशन मिल जाएगा। घट रिलेटिव कंसैप्ट है, डिपेंड करता है कि तुहाडा कॉम्बीनेशन की है, तुहाडी कैटेगरी कैड़ी है। सो इस वध घट क्या नहीं जा सकता, किसी लिए 100 भी घट ने, किसी लिए 80 भी ज़्यादा ने। डिस्प्ले ऑफ प्रोविजनल मैरिट लिस्ट, फिर मैरिट लिस्ट 19 अगस्त नूं तुहाडी प्रोविजनल थोड़ी जी लगभग फाइनली होएगी, उहदे च कोई फर्क नहीं होएगा, प्रोविजनल मैरिट लिस्ट आ जाएगी। प्रोविजनल मैरिट लिस्ट विच ये मैं दिखा दा, इस तरह मैरिट लिस्ट तुहाडी डिस्प्ले होएगी, जिस विच सीरियल नंबर, एप्लीकेशन, कैंडिडेट नेम, फादर नेम, रेजिडेंस कैटेगरी, जेंडर, एंट्रेंस दे एग्जाम, पिछली बस 127 मार्क्स हाईएस्ट आए सी, ग्रेजुएशन और तुहाडा डेट ऑफ बर्थ, ये तुहाडे होणगे एरिया हाँ वापस आ जाइए। सो ये मैरिट लिस्ट होगी, मैरिट लिस्ट तो बाद 20 तरीक तो 21 तरीक 2 दिन तुहानू दित्ते जाणगे संडे ते मंडे, कि कोई डिस्क्रीपेंसी है, किसी को गलत फॉर्म फिल हो गया सी,
कोई रूरल एरिया क्लेम कर दिता सी, कोई मार्क्स गलत फिल हो गए सन, सिर्फ वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जिहदा नाल मैरिट का संबंध है ना वो सही करन लई तुहानू फिर मौका दिता जाएगा 20 से 21 दे विचकार। उस तो बाद 22 तरीक नू फाइनल मैरिट लिस्ट बन जाएगी जिवें मैं पिछे दिखा के आया हाँ। उस तो बाद 23 तरीक 2023 नू 8 बजे तक वेंसडे ऑनलाइन एलोकेशन ऑफ सीट प्योरली प्रोविजनल ऑन द बेसिस ऑफ मैरिट एंड चॉइस प्रोवाइडेड बाय द कैंडीडेट। हुण तुसीं पिछे जो अपना कॉलेज प्रैफर किया सी, कॉम्बीनेशन प्रैफर किया सी, उहदे मुताबक लिस्ट डिस्प्ले होएगी जिहदे विच तुहाडा नाम आ जाएगा, कॉलेज का नाम आ जाएगा, तुहानूं किहड़े कॉलेज विच किहड़े कॉम्बीने मेजर सबजैक्ट विच मिली है, सो उह सीट एलोकेशन तुहाडे इसे ते डिस्प्ले हो जाणी है पोर्टल ते। ते फिर तुहानूं उस कॉलेज नूं रिपोर्ट करन लई कहा जाएगा, उहदे लई 2-3 दिन मिलदे है, 24 तरीक तो 26 तरीक तक, सैटरडे शाम लिखिया नहीं है वैसे, शाम चलो 2-3 बजे ही समझो तुसी, नॉर्मली पहले दिन असी रिपोर्ट नहीं करते, दूजे ते तीजे दिन ही जाने हाँ, पर कोशिश करो जे श्योर है कि इस कॉलेज लैनी है तो रिपोर्ट कर दो। इस रिगार्डिंग कल्ले कल्ले स्टैप राही अलग अलग वीडियो भी जारी कर दाँगा। सो लास्ट डेट फॉर रिपोर्टिंग ऑफ फिलिंग अनफिल्ड सीट, ये अपना काम नहीं है, हुण 26 तरीक तक तुसी रिपोर्ट करती है, 26 तो बाद तुसी रिपोर्ट नहीं कर सकते, रिपोर्ट का मतलब होएगा वेरीफिकेशन तुहाडे सब्जेक्ट सर्टिफिकेट की होनी है, प्लस फीस जमा हो जाती, जब फीस जमा हो जाती है तुहाडी सीट कन्फर्म हो गई। उस तो बाद 28 तरीक नूं ये अपना काम नहीं है, इत्थे तुहाडी काउंसलिंग का पहला फेज लगभग खत्म हो गया है। ऑनलाइन कॉलेजेस जिन्हां विच बाकी सीटां खाली रह गई हैं उन्होंने यूनिवर्सिटी नूं रिपोर्ट करना है कि इस कॉम्बीनेशन की ये इन्नियां सीटां इस कैटेगरी दियां खाली रह गई हैं। इस प्रोसैस नूं फिर डाटे नूं यूज़ किया जाएगा सैकेंड काउंसलिंग लई। सो इत्थे तक अगे की होएगा उसका प्रोसीजर है काउंसलिंग का दस्या, सो मेन जिहड़े आस्पैक्ट ने उन्हां ते डिफरेंट वीडियो कर दाँगा। कोई क्वेश्चन होवे पुछ सकते हो, छोटी जी गाइडेंस कई बारी साल बचा दिंदी है, ठीक। सो साल तक ही इत्थे एक एक साह कीमती है, जेकर असीं दी कदर करिए, उस जिंदगी दी कदर करिए। सो थैंक यू।